एक गांव में एक किसान रहता था। एक दिन वो किसान खेत से आकर आम का जूस पीने बैठा। तभी एक हरा तोता उसके पास आ गया। किसान ने तोते को भी जूस पीने को दे दिया। किसान और तोता दोनों सारा जूस पी गए, लेकिन किसान फिर भी भूखा रह गया। किसान ने तोते से कहा कि उसे और खाना लाकर दे। तोता डर गया कि अगर उसने खाना नहीं लाया तो किसान नाराज हो जाएगा। डर के मारे तोते ने एक आम का बीज खेत में लगा दिया और रोज उस पौधे को बहुत सारा पानी डालने लगा। धीरे धीरे वो पौधा बड़ा पेड़ बन गया और उसमें मीठे मीठे आम लग गए। तोता खुश होकर पेड़ से आम तोड़ने लगा और उन आमों को एक ट्रैक्टर में भरकर किसान के पास लेकर आया। किसान ने आम खाए और बहुत खुश हुआ। उसने तोते को भी आम खाने को दिए। अब किसान और तोता दोनों पेट भरकर आम खाकर खुशी खुशी रहने लगे।